बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पंजाब पुलिस के अंदर अगेन एंड अगेन वैकेंसी आ रही हैं। आप दोबारा दोबारा अप्लाई करें। इसके अंदर पंजाब पुलिस में एसएसए और पीएसए के अंदर दोबारा सीटें आ गई हैं। इश्तिहार बराए सीनियर स्टेशन असिस्टेंट और पुलिस स्टेशन असिस्टेंट के अंदर जॉब्स आई हुई हैं और इसके अंदर आप दोबारा अप्लाई करें। और अच्छे से अच्छी ये नौकरी है, कंप्यूटर के आगे बैठने वाली नौकरी है। एसी के नीचे बैठकर आप आराम से नौकरी करें और 8 घंटे की ड्यूटी है और 35 से 40 हज़ार तनख्वाह है। अब यहाँ पर आप लोग 18 से 25 साल के दरमियान में अगर हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको छोड़ सकते हैं। अगर उम्र आपकी 25 साल से ज़्यादा तो अप्लाई नहीं कर सकते। ये उम्र की उम्र बता रहा हूँ मैं आपको। उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ कि किसी भी ज़िले से मुतल्लिक आप डोमिसाइल रखते हैं, हर ज़िले से आप ताल्लुक़ रखते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अब तालीम की बात की जाए तो तालीम यहाँ पर एफएससी के अलावा आईसीएस जो डिग्री है, आईसीएस होनी चाहिए। अगर आपकी एफएससी है, एफए है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आपकी आईसीएस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इंटरमीडिएट इन कंप्यूटर साइंस उन्होंने मांगा हुआ है, तो इंटरमीडिएट इन कंप्यूटर साइंस ही होना चाहिए। और किसी मंजूरशुदा इदारे से कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए, यानी कि 6 माह का आपका डिप्लोमा होना चाहिए। और उसके बाद टाइपिंग स्पीड 35 होनी चाहिए इंग्लिश में और 25 वर्ड्स पर मिनट ये उर्दू में होनी चाहिए। अगर आपकी इतनी स्पीड नहीं है तो आप अप्लाई ना करें। अगर आपने अप्लाई कर दिया है तो फजूल है, क्योंकि अगर आप रिटन टेस्ट में पास हो गए तो फिर टाइपिंग टेस्ट में फ़ेल हो जाएंगे, इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर आपकी रिक्वायरमेंट पूरी है फिर आप अप्लाई करें, यानी कि 35 वर्ड और 25 वर्ड पर मिनट अगर आपकी स्पीड है तो फिर आप पास हो जाएंगे। अगर आपकी इतनी स्पीड नहीं है तो आप फ़ेल हो जाएंगे, कोई फ़ायदा नहीं है। 2000 रुपये भरेंगे और फिर बाद में फ़ेल होकर घर आ जाएंगे, तो 2000 रुपये इसकी फ़ीस है। अच्छा, ये मैंने बताया था पीएसए का। अब एसएसए का देख लेते हैं कि एसएसए के अंदर 3 साल का एक्सपीरियंस उन्होंने मांगा हुआ है और आईसीएस उन्होंने मांगा हुआ है। ठीक है, आईसीएस जिसने किया हुआ है और 3 साल का जिसको एक्सपीरियंस है वो भी अप्लाई कर सकता है। अब इसके लिए भी उम्र 18 से 25 साल ही है। ठीक है, डोमिसाइल कोई भी हो और 18 से 25 साल उम्र हो, आईसीएस हो, 3 साल का एक्सपीरियंस हो, फिर एसएसए के अंदर यानी कि सीनियर स्टेशन असिस्टेंट के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी तनख्वाह मेरे ख्याल में 45,000 है, 40 या 45,000। अब उसके बाद नीचे आ जाएं। अब यहाँ पर थोड़ी सी वैकेंसियाँ देख लेते हैं, उसके बाद फिर देखते हैं कि अपने वेबसाइट पर जाना है और वहाँ से अपना एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है। फिर उसके बाद उसको फिल करना है, फिर कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स उनके साथ लगाने हैं, कितनी फ़ीस होगी। अब उससे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ पर ये पोस्टें आई हुई हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पीएसए और एसएसए के 2 कॉलम बनाए हुए हैं। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट है। ठीक है, डिस्ट्रिक्ट्स डिसेबल के लिए, माइनॉरिटी के लिए, वुमेन और ओपन कोटा। अब जो ओपन कोटा है ये यानी कि ओपन मेरिट पे जो सीटें आती हैं वो है। अब बाकी जो सीटें हैं वो अक़लियतों के लिए, अक्सरियत के लिए और वुमेन्स के लिए हैं। अब सबसे पहले लाहौर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और उसके बाद शेखोपुरा है, गुजरांवाला है, गुजरात है, सियालकोट है। अब यहाँ पर ये सीटें ओपन मेरिट पे आपके सामने हैं। ओपन मेरिट को यानी कि ओपन मेरिट की जो सीटें हैं इनको सामने रख के आप अप्लाई करें। मुल्तान के अंदर यहाँ पर 2 सीटें आई हुई हैं, ठीक है, ओपन मेरिट पे और 4 माइनॉरिटी की हैं और टोटल 6 सीटें हैं। ओके। अब उसके बाद यहाँ पर ये एसएसए की भी आप देख सकते हैं, एसएसए की 1 है और टोटल 2 सीटें हो गई। अब उसके बाद विहाड़ी है, लोधरा है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि टोटल जो सीटें हैं पीएसए के अंदर 200 सीटें हैं और एसएसए की टोटल सीटें 5 हैं, यानी कि सीनियर स्टेशन उनको सिर्फ 5 चाहिए और पुलिस स्टेशन असिस्टेंट उनको सिर्फ 200 चाहिए, यानी कि 200 सीटें आई हुई हैं। अब उसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं कि किस तरह अप्लाई करना है, कौन सी वेबसाइट है। मैं आपको बता देता हूँ कि वो उम्मीदवार जो पंजाब पुलिस के अंदर जाना चाहते हैं www.punjabpolice.government.pk, इसके ऊपर जाएं। आपको हर तरह की यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी जाएगी कि कौन सी एडवर्टाइजमेंट आई हुई है, यानी कि किस वैकेंसियों का रिज़ल्ट आया हुआ है, एप्लीकेशन फॉर्म, एडमिशन फॉर्म, रिज़ल्ट, हत्ता की हर चीज़ आपको यहाँ पर प्रोवाइड है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि दरख्वास्त के लिए इंट्री टेस्ट की जो फ़ीस है वो 2000 रुपये है, जिसके अंदर आपका रिटन टेस्ट भी होगा और यहाँ पर कंप्यूटर टेस्ट भी होगा और उसके बाद इंटरव्यू भी होगा। ये उसकी फ़ीस है 2000 रुपया। अब दरख्वास्तें इश्तिहार शाया होने के बाद 25/3 तक जमा करवाई जा सकती हैं, यानी कि जो दरख्वास्तें आप जमा करवाएंगे, जो डॉक्यूमेंट्स आप जमा करवाएंगे उनकी आखिरी तारीख 25 है। मुकर्ररा तारीख के बाद कोई किसी किस्म की कोई एप्लीकेशन फ़ॉर्म वसूल नहीं की जाएगी। अब नीचे आ जाते हैं। तमाम उम्मीदवार के कागजात की जांच पड़ताल के बाद कामयाब उम्मीदवार की लिस्टें डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन और पंजाब पुलिस की वेबसाइट पर अवेज़ा होंगी, यानी कि उस पर अपलोड कर दी जाएंगी।
अब शेड्यूल और टेस्ट सेंटर के मुतालिक तमाम मालूमात पंजाब पुलिस की वेबसाइट या मुतल्लिका डिस्ट्रिक्ट की पुलिस लाइन से हासिल की जा सकती हैं। अब यहाँ पर जो मैं आपको बता देता हूँ कि जो कोटा दिया हुआ है ओपन मेरिट पे और अक़लियतों पे, वहाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं। और उसके बाद सरकारी नीम सरकारी मुलाजमीन महकमाना NOC भी लफ़ करें, यानी कि जो जिनके लवाहिकीन उनके अंदर हैं, ठीक है, पुलिस के अंदर, वो अपना NOC भी लफ़ करेंगे। PSC उम्मीदवार का इब्तदाई तौर पर तहरीरी टेस्ट लिया जाएगा और पास होने वाले उम्मीदवार का अगले मरहले में इसका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा, जिसमें पास होने वाले उम्मीदवार को 1/3 की तनासुब से इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। स्कॉलर्स टेस्ट और इंटरव्यू के मुकाम के बारे में मुतल्लिका पुलिस लाइन नोटिस आवेदन कर दिया जाएगा। यानी कि इंटरव्यू के बारे में और तहरीरी टेस्ट के बारे में आपको फ़ोन आएगा, फिर उस फ़ोन के ज़रिए आपको बताया जाएगा। अब टाइपिंग टेस्ट जो है, टाइपिंग टेस्ट www.fasttyping.com डाउनलोड करके वहाँ पर प्रैक्टिस करें। टाइपिंग स्पीड चेक होगी। टाइपिंग स्पीड 35 से ऊपर होनी चाहिए और उर्दू की 25 से ऊपर होनी चाहिए। अगर नहीं है तो आप अप्लाई ना करें, मेरा मशवरा है। अच्छा, तो आप लोग यहाँ पर आएंगे, फ़ार्म पीछे आएंगे, आप लोगों ने फ़ार्म कहाँ से डाउनलोड करना है? फ़ार्म आप लोगों ने डाउनलोड करना है www.joinpunjabpolice.government.pk के ऊपर आप आएंगे। तो यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह आप लोगों ने एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है और उसके अंदर क्या क्या होगा। अब यहाँ पर देखें जी, स्पेशल ब्रांच पंजाब पुलिस के अंदर भी सीटें आई हुई हैं और इसके बाद ये पुलिस स्टेशन असिस्टेंट के अंदर भी जॉब्स आई हुई हैं। अब इसका जो फॉर्म है वो यहाँ से डाउनलोड करना है। लास्ट डेट 25/3 है। दोबारा फिर बता रहा हूँ मैं, 2-3 दिन रह गए हैं, तो जल्दी अप्लाई करें। डाउनलोड फॉर्म के ऊपर आप लोग क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर फॉर्म मिल जाएगा। एक सेकंड, डाउनलोड फॉर्म के ऊपर दोबारा क्लिक करते हैं और ये देखें जी, मेरा जो फॉर्म था ये डाउनलोड हो गया। आप इसको दोबारा भी चेक कर सकते हैं। जी तो फ्रेंड, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये मैंने फ़ार्म डाउनलोड कर लिया है और यहाँ पर हर किस्म की इन्फॉर्मेशन आपको नज़र आ रही होगी। जो जो उन्होंने मांगा हुआ है वो यहाँ पर आप लोग दे दें। और उसके बाद अगर आपको किसी चीज़ की समझ नहीं आती तो मुझसे कमेंट में लाजमी पूछ लें, ताकि मैं आपको अच्छी तरीके से गाइड कर सकूँ। अब इसके अंदर मैंने ख़ुद भी अप्लाई किया था, लेकिन मेरी टाइपिंग स्पीड कम हो गई थी, जिसकी वजह से मेरी सिलेक्शन नहीं हुई। तो इसके अंदर सिर्फ 2 सीटें ओपन मेरिट पे और 2 सीटें काफ़ी हैं। अगर आप अच्छे हैं, ठीक है, टाइपिंग स्पीड में अच्छे हैं, अगर आपकी तहरीरी टेस्ट में आने के पास होने के चांसेस हैं और टाइपिंग टेस्ट पास होने के चांसेस हैं, तो आप इसके अंदर अप्लाई करें। 2 सीटें काफ़ी हैं। अगर 1 सीट भी हो फिर भी आप अप्लाई करें, ठीक है, फिर भी आप अप्लाई करें, क्योंकि 1 सीट वो आपके लिए है। आप ये सोच कर जाएंगे तो फिर इंशाल्लाह आपको मिलेगी। अगर 1000 सीटें भी हों और आप ये सोच कर ना जाएं कि ये सीट मेरे लिए नहीं है, तो आपको वो नहीं मिलेगी। तो उम्मीद पर फैसले होंगे। अल्लाह पर उम्मीद रखें और 2000 पर 2000 फ़ीस अदा कर दें। तो इसका कोई आपने वो नहीं बनाना, इशू नहीं बनाना, तो इंशाल्लाह आपको ये सीट मिल जाएगी। तो आज की वीडियो यहाँ पर ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करना है। अच्छा, ये फ़ॉर्म आप लोगों ने मुतल्लिका पुलिस लाइन के दफ़्तर में जमा करवाना है, ठीक है। जो मुतल्लिका पुलिस लाइन है वहाँ ये फ़ॉर्म जमा हो रहे होंगे, वहाँ आप लोगों ने जमा करवाने।